नींद की समस्या और खर्राटे सिर्फ एक आदत नहीं होते, ये किसी गंभीर नींद की बीमारी का संकेत भी हो सकते हैं। लगातार खर्राटे आना स्लीप एपनिया की निशानी हो सकता है, इसमें सोते समय सांस बार बार रुकती है। सेहत पर असर, नींद पूरी ना होना और हर समय थकान, हाई ब्लड प्रेशर और दिल की बीमारी, स्ट्रोक का खतरा बढ़ना, ध्यान और याददाश्त में कमी, मूड बदलना, घबराहट और डिप्रेशन। इनोसेंट हार्ट्स में समय पर जांच और सही इलाज से आप बेहतर सांस ले सकते हैं, अच्छी नींद पा सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं।